एग्रीकल्चर टुडे ग्रुप द्वारा आयोजित इंडिया पोल्ट्री अवार्ड्स 2020 में पधारे डॉक्टर पाठक, डॉक्टर मलिक, डॉक्टर विजय लक्ष्मी जी, डॉक्टर खान, इंडस्ट्री से जुड़े हुए हमारे बाकी पोल्ट्री फार्मर्स, देवी एवं सज्जनों, मेरा सौभाग्य है कि एक बहुत ही अच्छे विषय को लेकर के आयोजित इस सेमिनार और अवार्ड समारोह में मुझे आने का मौका मिला। ये संयोग था कि अब से 8 महीने पहले मैं इसी विभाग का यूपी का मिनिस्टर था और वहाँ रहना चाहता था। 5 साल के लिए गए थे, लेकिन 2 साल बाद मुझे दिल्ली आना पड़ा। एनिमल हस्बेंड्री, फिशरी और पोल्ट्री, बाकी दूसरे डिपार्टमेंट थे, माइनर इरिगेशन वगैरह, मन लगने लगा था क्योंकि इसमें स्कोप बहुत है। अभी प्रधानमंत्री जी का ये कहना कि 2020 तक किसानों की 22 तक किसानों की आय को दुगना करेंगे। सुबह जाते हुए अखबार की हेडलाइन पढ़ के मैं कॉन्स्टिट्यूंसी में गया तो रास्ते पर चिंता कर रहा था कि ना आलू की पैदावार हम अब दुगनी कर पाएंगे, ना भाव दुगना होगा, ना गेहूं की पैदावार दुगनी होगी, ना भाव दुगना होगा, ना बाजरा, मक्का जो भी है, और गन्ना। तो आखिर इनकम दुगनी कैसे हो सकती है? रात में लौटने पे थोड़े डिटेल में अखबार को कभी कभी पढ़ता हूँ तो प्रधानमंत्री जी की राय से मैं मुतमईन था कि पोल्ट्री के द्वारा, एनिमल हस्बेंड्री के द्वारा, फिशरीज के द्वारा, पिगरीज के द्वारा, औषधि प्लांट्स के द्वारा, फल और फूल की खेती के द्वारा, स्प्रिंकलर इरिगेशन के द्वारा, ड्रिप इरिगेशन के द्वारा हम अपनी इनकम को, और ऑर्गेनिक फार्मिंग के द्वारा, जैविक खेती के द्वारा किसान की आय दुगनी हो सकती है। थोड़ा अंदर घुस के देखा तो लगा कि दुगनी तो हो ही सकती है, और ठीक से परंपरागत तरीके से खेती करने के तरीकों को थोड़ा सा छोड़ें और थोड़ी सी रिस्क ले किसान और थोड़े नए प्रयोग करें तो इनकम 3 गुनी भी हो सकती है और 4 गुनी भी हो सकती है। किसान के घर में पैदा हुआ हूँ, मैं समझ रहा हूँ कि खेती लाभकारी नहीं है। खेती से अगर लोग लखपति हो रहे होते तो पिछले 200 साल से खेती ही कर रहे हैं, जनरेशन टू जनरेशन, अरबपति हो चुके होते। व्यापार में आप ऐसा केस नहीं ला सकते कि 3 पीढ़ी पहले व्यापार कर रहे थे तो बढ़ता ही जा रहा है। इसलिए भी आना पड़ेगा इस क्षेत्र में कि जैसे ही दूसरा बच्चा पैदा होता है जमीन आधी हो जाती है। हर चीज़ बढ़ाई जा सकती है, आप कुछ फुट में बढ़ा सकते हैं समुद्र की तरफ ज़मीन को। एनजीटी की वजह से अब बहुत ज़्यादा आप जंगलों की तरफ भी नहीं जा सकते। मेरे फादर के पास जो ज़मीन थी वो 6 हिस्सों में गई है और हम उनके पद चिन्हों पर चलते तो 36 हिस्सों में चली जाती। तो थोड़े दिनों बाद बंटवारा होते होते ज़मीन इतनी रह जाएगी 50 साल बाद कि ट्रैक्टर मुड़ नहीं पाया करेगा, तो क्यारियों में खेती होगी। अगर आज भी हम खाद, बिजली, पानी, डीएपी, यूरिया, कीटनाशक अपने खेत में काम करने के अपने मनरेगा वाले ही कीमत लगा लें तो खेती घाटे की है। करते क्यों हैं? लोगों को ज़्यादा विकल्प नहीं पता है। वो लोग इस क्षेत्र में आ रहे हैं जिनके पास ज़मीन नहीं है, उनका भार तो हल्का किसान का वैसे ही हो जाता है अगर वो फिशरीज में आए या पोल्ट्री में आए या पिगरीज में आए, क्योंकि उसके पास ज़मीन है। तो इनकम दुगनी करने के इसके अलावा कोई तरीके हैं नहीं। उसके पहले कि
ज़मीन क्यारियों में बटे उसके पहले हमें कुछ विकल्प ढूंढ लेने चाहिए। मुझे याद आ रहा है भारत सरकार में अब इसलिए इस विभाग का स्कोप और बढ़ जाएगा क्योंकि अभी तक हम लोग एग्रीकल्चर से जुड़े हुए थे, तो टेल तक पानी आने में ज़रा प्रायोरिटी नहीं थी एग्रीकल्चर मिनिस्टर की, प्रायोरिटी में नहीं रहा होगा पोल्ट्री, फिशरीज। मुझे लगता पूरा पूरा सेक्रेटरी भी नहीं होता था इनका। प्रधानमंत्री जी का आभार कि उन्होंने इस वाली सरकार में पशुपालन विभाग अलग से किया है और उसका पूरा पूरा कैबिनेट मिनिस्टर है। और ये हमारा सौभाग्य है कि जो राज्य मंत्री हैं वो बाय द वे वेटनेरियन हैं, डॉक्टर संजीव जी, और मैं होते होते बचा। मेरा महू वेटनरी कॉलेज में एडमिशन हो गया था। खिड़की के बगल वाली बस में अगर सीट ना मिली होती तो ये पीएचडी वाले डॉक्टर की जगह में वीवीएससी होता। तो मैं जा रहा था एडमिशन लेने, तो मेरा एक दोस्त बगल से निकला, कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा महू जा रहे हैं। क्या करने? मैंने कहा वो वीवीएससी में एडमिशन हो गया। तो उसने कहा अच्छा घोड़ा डॉक्टर बनने जा रहे हो? 17 साल की उम्र थी, मुझे नहीं लगता ज़्यादा आईक्यू था, तो मैं बस से उतर गया कि अगर घोड़ा डॉक्टर कहलाऊंगा तो छोड़ देते हैं इस काम को। तो ये किस्सा मैं सुना रहा था तो संजीव बालियान ने कहा कि अच्छा है तुम मध्य प्रदेश में थे तो घोड़ा डॉक्टर कहा, मुजफ्फरनगर में होते तो तुम्हें ढोर डॉक्टर कहते। तो चांस की बात है। और जब मैं इस विभाग का मंत्री बना तो लगता है कि जितनी पढ़ाई एमबीबीएस में है लगभग उतनी ही पढ़ाई वीवीएससी में है। और लगभग जो लड़के सीपीएमटी का फॉर्म डालते हैं वो वीवीएससी का भी डालते हैं। उधर भी अगर एमबीबीएस में नहीं होता है तो बीडीएस में चले जाते हैं, यूनानी में चले जाते हैं, बीएमएस में चले जाते हैं, और यहाँ भी चले जाते हैं। तो मैं कई बार मजाक में कहता हूँ कि 84 लाख योनि हैं तो हेल्थ मिनिस्टर केवल इंसानों का मंत्री है। मैं 83,99,999 योनियों का मिनिस्टर हूँ, क्योंकि पक्षियों का भी मंत्री था, रेप्टाइल्स का भी था, और ये तो सब है ही, गाय भैंस हाथी घोड़ा। क्या पक्षी बीमार होने पर डॉक्टर साहब मथुरा में नहीं आते थे लोग, एनिमल लवर? सांप भी घायल है तो उसको भी लेके आते हैं। और मेरी वाइफ जैसे लोग वहाँ तक इलाज कराने अपने पेट को जाते हैं कि अगर आगरा ठीक नहीं हुआ तो मथुरा, और मथुरा ठीक नहीं होता तो बरेली भी जाते हैं, और पंतनगर तक हमारे डॉग घूम के आए हैं। तो ठीक से स्कोप है। अब चूंकि मिनिस्ट्री हमारी अलग हो गई है तो मुझे लगता है बजट होगा और कुछ अकाउंटेबिलिटी भी होगी। 95,000 करोड़ की इंडस्ट्रीज है। 2-3 खतरे हमेशा मंडराते हैं, अफवाहें पोल्ट्री पर, स्वाइन फ्लू, बर्ड्स फ्लू, पता नहीं क्या क्या। और इसका कोरोना से क्या संबंध है? लेकिन ये भी, इसका इफेक्ट पड़ा है या नहीं पड़ा है? इसका भी इफेक्ट पड़ा है। इसका भविष्य इसलिए अच्छा है कि प्रतिदिन नॉन वेजिटेरियन की संख्या बढ़ रही है। पहले कुछ जातियां थीं, घोषित जातियां थीं जो चिकन खाते थे और अंडे वंडे खाते थे। अब वो जातियां जो ट्रेडिशनल नहीं खाती हैं, जो खाने वाली जातियां हैं, वो दिन में, दोपहर में, लंच में बिना दाएं बाएं झांके जाते हैं। जो ना खाने वाली जातियां हैं वो रात को 11 बजे होटल में घुसती हैं। स्कोप इसलिए भी बढ़ रहा है कि डॉक्टर ममता जैन जब इसकी संयोजिका हैं, जैन प्रमोट कर रही हैं, तो स्कोप ठीक है। दुनिया में कितने लोग वेजिटेरियन है, नॉन वेजिटेरियन है, काउंट करना ऐसी कोई सेंसस हो नहीं रही है। लेकिन मेरे अपने दिमाग की उपज है कि विश्व बटा हुआ है धर्मों में। कुछ अपवाद हो सकते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी संख्या वाला धर्म है क्रिश्चियनिटी, लगभग, जो हर्ट हो उनसे माफ़ी मांगते हुए, लगभग सभी खा रहे हैं। इस्लाम में लगभग सभी खा रहे हैं, और बुद्धिस्ट तो वो खा रहे हैं जो दुनिया नहीं, बहुत से लोग नहीं खाते हैं। कीड़े मकोड़े भी खा लेते हैं वो लोग, रेप्टाइल्स, पता नहीं क्या क्या। मैं ज़्यादा देर इस पर चर्चा करूंगा तो मेरी वाइफ जो यहाँ है उन्हें शायद वॉश बेसिन की तरफ जाना पड़ेगा।
इनकी वजह से हमारे घर में 3 कंज्यूमर कम हो गए, मैं, मेरा बेटा और मेरी बेटी, ये राधा स्वामी है। तो बोलो, इस्लाम के मतावलंबी लगभग खा रहे हैं, ईसाई बंधु भी खा रहे हैं और बुद्धिस्ट भी खा रहे हैं। अब बचा भारत, हमारे सिख भाई लगभग खा रहे हैं, क्षत्रिय लोग लगभग खा रहे हैं। हालांकि यहाँ मिस्टर धाकरे बैठे हैं, वो जात से राजपूत हैं, बाई द वे नहीं खाते हैं। तो मेरा एक दोस्त बता रहा था कि एक मारवाड़ी फैमिली आई और बार बार पूछे, वेजिटेरियन है ना, पक्का है, चम्मच तो इधर उधर नहीं जाती ना? कहें बिल्कुल नहीं। गारंटी? बिल्कुल गारंटी। चलिए कमरा दे दीजिएगा और खाना यहाँ खाएंगे। वो जो बैरा था वो छुट्टी करके जा रहा था, वो 10:30 बजे एक अंडे के ठेले पे वही मारवाड़ी खड़े थे। कहें साहब आपने लंबी बहस की, आप तो यहाँ खड़े हैं। बोले वो फैमिली के लिए थी, मैं तो इसका स्कोप ठीक है। और जब सचिन तेंदुलकर कहें कि संडे हो या मंडे रोज़ खाएं अंडे, ये भी प्रचार हो गया है कि प्रोटीन का बड़ा सोर्स है, कार्बोहाइड्रेट से फिर फैट, इसके बाद डायबिटिक लोग जो अपने यहाँ 20-30% हो गए हैं, उनके लिए परेशानी है। ये भी अब प्रचार हो गया है कि रेड मीट इज़ नॉट गुड फॉर हेल्थ, वाइट मीट इज़ गुड फॉर हेल्थ। अब मैं अपनी जिम्मेदारी से नहीं बच सकता हूँ, थोड़ा सा अनुभव है यूपी का, तो भारत सरकार में इस बात पे अच्छी सी पहल कहेंगे कि एक वो चल रही है बैकयार्ड, रूरल बैकयार्ड और बैकयार्ड वाली, वो चूजे देने वाली स्कीम, क्योंकि मुझे 8 महीने हो गए हैं वहाँ से आए हुए, वो भी एक अच्छी है। कई बार जब टमाटर और प्याज का भाव बहुत ज़्यादा होता तो मैं कई बार कहता हूँ, एक अंडे की एग करी से एक आदमी खाना खा सकता है। घर में 5 लोग हैं तो 5 अंडे 25 रुपये। उस समय टमाटर ज़्यादा महंगा होता है और हेल्थ के लिए भी ठीक है। और मैं एक परिवार में सुबह एक मिनिस्टर आए हुए थे तो उनके साथ ब्रेकफास्ट पे चला गया, तो अंदर बंद कमरे में एक जैन लेडी अपने बच्चे को, स्कूल जाने वाले को, उबला हुआ अंडा मैश करके खिला रही थी, हम लोगों से बचते हुए। मेरी निगाह बाई द वे पड़ गई। यद्यपि उसने 5 बार हाथ धोया, साबुन से 5 बार हाथ धोया। तो मैंने कहा कि आप, कहने लगे बच्चे की हेल्थ के साथ मैं समझौता नहीं कर सकती हूँ, ये मेरा अपना वो है, मैं नहीं खाती हूँ, लेकिन मैं बच्चे को, तो जब माएँ अपने बच्चों की स्वास्थ्य के लिए इतनी जागरूक हैं तो इंडस्ट्रीज़ का भविष्य अच्छा है। कुछ अफवाहों से बचना है, सरकार को बस थोड़ा सा अंतर है। चीन और जापान में जब कोई इंडस्ट्री जाती है तो सारे लोग लग जाते हैं, वो सिंगल विंडो, सब लोग उसको लगते हैं कि जल्दी जल्दी हो। यहाँ सबसे पहले पटवारी ही आपको परेशान करेगा, जो उलझ कर रह गई है फाइलों के जाल में, गांव तक वो पोल्ट्री आएगी कितने साल में। बूढ़ा बरगद साक्षी है किस तरह से खो गई रमसुदी की झोपड़ी सरपंच की चौपाल में। तो बड़ी परेशानी ये है कि वे जो एनओसी मार डालती हैं। आजकल तो कई जोड़ी जूते पहले खरीद लेना चाहिए किसी आवेदन करने से पहले। तो सभी कहेंगे हमें समझो, ऐसे कैसे लाला, ऐसे कैसे लगा लोगे, फिर कुछ संगठन आ जाएंगे। अब ऐसी अंदाज लगा लो कि मैं इतने साल मिनिस्टर रहा, मुझे गायें बहुत भेंट में दी गई, मुर्गा एक भी नहीं दिया गया। या तो बीजेपी का मिनिस्टर था तो इसकी वजह से लोग बचते रहे। नहीं, मैं अपने ड्राइंग रूम में रखूँगा ऐसी, मैं ज़्यादा चिंता नहीं करता। और मैडम को बधाई दे रहा था कि बिहार ने यूपी को पछाड़ दिया। आप लोग हमारे मुख्यमंत्री जी से मिलिएगा, वो उनका निजी धर्म है या उनका पूजा पाठ, उनकी पद्धति, वो उनका एक निजी है, लेकिन राज्य की बहबूदी के लिए अगर आप लोग मिलेंगे तो उनका एक योगी होना या महाराज होना एक अलग पक्ष है। वो साइंस ग्रेजुएट हैं, वो समझ सकते हैं कि ये उनका दूसरा पक्ष है। निश्चित तौर से इसको बढ़ावा देने के लिए वो जरूर आएंगे। और ऐसे में मैं आपके कोई मध्यस्थता कर सकता हूँ या डेलीगेशन को मिलवाने में कोई मेरी भूमिका हो सकती है तो उसके लिए मैं तैयार हूँ, क्योंकि मुझे विभाग से मोहब्बत हो गई थी, होना भी चाहिए। जो भी जिम्मेदारी हो,
कभी ये नहीं सोचना चाहिए अरे मेरे को बिजली क्यों नहीं मिली, पीडब्ल्यूडी क्यों नहीं मिली, इरीगेशन क्यों नहीं मिला, एनिमल हस्बेंड्री क्यों मिल गई। जो भी विभाग मिले बस उसको ठीक से चला दो तो वो लोग याद रखते हैं। संयोग ये है कि इन्होंने एक ही संयोग बताया डॉक्टर पाठक ने कि मैं इनका मिनिस्टर था, इन्होंने ये नहीं बताया कि आप मेरे मतदाता हैं। मैं जलेसर से, जहाँ से 3 बार लोकसभा का एमपी रहा, वहाँ एक नरोरा गांव है, तो आप वहाँ के रहने वाले हैं और मुझे लगता है कि नौखेड़ा में आपकी पढ़ाई लिखाई रही होगी। तो मथुरा वेटनरी यूनिवर्सिटी में हम डाइस पे 4 लोग बैठे थे, राष्ट्रपति जी, मैं, पाठक जी और डॉक्टर सिंह, यूजीसी के जो चेयरमैन हैं। संयोग से हम 3 लोग जलेसर के थे। अभी मैं आगरा से एमपी हूँ तो जलेसर आगरा में है, और जब मैं जलेसर का एमपी था तो जलेसर थी ही। तो पाठक जी वहाँ के रहने वाले, और मुझे लगता है कि सिमराऊ गांव के रहने वाले डॉक्टर सिंह जो यूजीसी के चेयरमैन हैं, और मैं वहाँ का मिनिस्टर और एमपी। तो बड़ा अच्छा लग रहा था। तो हाँ, नहीं, बहुत अच्छा राइज कर रहा था, लेकिन सपना नहीं आया उससे पहले नींद खुल गई मेरी। लेकिन मेरी शुभकामनाएं हैं। कुछ लंबी बात हो गई, लेकिन कुछ स्कीम होनी चाहिए, सब्सिडी भी होनी चाहिए, किसानों को जानकारी भी इसकी मिले, और हम थोड़ा 5 स्टार से निकल करके कहीं सहारनपुर के किसी पोल्ट्री फार्म में बैठते, कुछ मुर्गियों की आवाज़ें आती, कुछ चूजे चहचहाते, कुछ वो वाली स्मेल आती, और ऐसे बीच में एक सेमिनार करते, और प्रैक्टिकली वो लोग जो दूसरे खुलना चाहते हैं वो ज़मीनी तौर पर देखते, तो वहाँ पर आपको कोई ना कोई इस इंडस्ट्रीज़ में आने के लिए और असली इनकम आप बता देते। डिस्करेज भी करते हैं, अरे कोई फ़ायदा नहीं, मुर्गी मर जाती हैं, ये हो जाता है, वो हो जाता है। नहीं, इसका बहुत स्कोप है। मैं अर्थशास्त्र का छात्र नहीं हूँ, लेकिन डिमांड एंड सप्लाई उत्तर प्रदेश में बहुत स्कोप है। लगभग लोग अंडे, कुछ ऐसे भी हैं जो अंडे को नॉन वेज नहीं मान रहे, वो आपके काम आ सकते हैं। कुछ लोग मछली को भी नहीं मानते हैं, उसको भी क्या। तो मैं कहता हूँ यार, मैंने भी जूलॉजी पढ़ी है, रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसमें, बाकी लंग्स से है, उसमें गिल्स से है, जैसा मुझे याद आ रहा है, एस्केलेटरी सिस्टम है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, ब्लड वेस्कुलर सिस्टम है, तो कैसे नहीं वो एनिमल है। लेकिन खैर अलग बात है। हमें केवल मैं यही भाषण दिया करता था जब मिनिस्टर था, तो RAS, री एक्वा सर्कुलेटिंग सिस्टम, फिशरीज में जो आया, आप लोग समझ रहे होंगे। तो मैं कहता था कि 5 बीघे कच्चे आपके पास ज़मीन है तो 20 लाख हम देंगे, 20 लाख आप लगाइए, 40 लाख में 8 टैंक बनेंगे, और उसमें 7-8 लाख रुपए की इनकम होगी। मैं बागपत का प्रभारी मिनिस्टर था, 60,000 रुपये एकड़ से ज़्यादा इनकम नहीं है। इनकम का मतलब वो खाद, बिजली, पानी, DAP, यूरिया, कीटनाशक सब जोड़ के। खेती आपकी तब है जब अतिवृष्टि से बच जाए, अनावृष्टि से बच जाए, आग से बच जाए, पाला से बच जाए, कोहरे से बच जाए, जंगली जानवरों से बच जाए, और इस समय आवारा गायों से बच जाए, निराश्रित गायों से बच जाए, तब आपकी पास है। इसमें भी है, ये सरकारी नौकरी अकेली है कि किसी की भी सरकार हो 1 तारीख को तनख्वाह जरूर मिलती है। तो रिस्क लेना चाहिए, नो रिस्क नो गेन, हाई रिस्क हाई गेन। थोड़ा सा समझाएं किसानों को। गन्ना में 50-60 हज़ार से ज़्यादा नहीं, आलू में, गेहूं में 35-30 हज़ार से ज़्यादा की इनकम नहीं है। आलू या तो बर्बाद हो जाते हैं या थोड़े से आबाद हो जाते हैं। मैं आलू बेल्ट का MP हूँ, तो वो जुआड़ी की तरह है कि अगले अगले कभी चांस लगेगा। अब बताइएगा कि 5 बीघे ज़मीन में अगर 8 टैंकों के साथ RAS सिस्टम से फिशरी की जाए और 8 लाख रुपए की इनकम हो, तो सोच लीजिएगा कि 70-80 बीघे ज़मीन में जितनी आपकी इनकम नहीं होगी उतनी होगी। तो मैं सोच रहा था कि मैं ऐसे बोलता हूँ तो कोई भी पूछ सकता है कि क्या आपके पास 20 लाख रुपए नहीं है, या आपके पास 5 बीघे ज़मीन नहीं है। दूसरों को सेल्समैन की तरह प्रभावित कर रहे हो, आप क्यों नहीं कर रहे हैं। इसके पहले कि ये सवाल आता, मैंने अपने गांव में अपनी ज़मीन पर RAS सिस्टम से एक फिशरी का डाला है, केवल इसलिए कि केवल बातें नहीं होनी चाहिए। मिनिस्टर दूसरों को प्रभावित कर रहा है, जैसे LIC एजेंट दुनिया की करना चाह रहा है, और खुद जिस दिन मरा तो पता चला अपनी कराई नहीं थी उसने। तो जब इतनी इनकम है तो खुद करना चाहिए।
तो मैंने उसको डाला, और चूंकि 20 लाख की सब्सिडी थी, केवल एक लाइन अखबार में ना आए कि मिनिस्टर ने अपने लिए ली, जबकि हम घूम घूम के लोगों से कह रहे हैं हमसे सब्सिडी ले लो। क्या हम अपने लिए लेते तो कोई वो करप्शन नहीं था, लेकिन सफाई देने के लिए अखबार में मेरे को मौका नहीं मिलेगा। अखबार में छपेगा 20 लाख रुपए अपने विभाग से खुद को ले लिए। तो मैं जब फुल कॉस्ट पर आरएस प्लांट चला सकता हूँ, इसका मतलब है इनकम है, तो आपको तो 20 लाख और मिलेंगे। शुरू में ज़रा अनुभव कम होता है, क्योंकि ये आरएस सिस्टम, यूपी के कोई फिशरी इंस्पेक्टर इसके बारे में कुछ जानते ही नहीं। ये रोहू के बारे में जानते हैं, कतला के बारे में जानते हैं, तालाब वाली मछली के बारे में जानते हैं, ये पंगिसियस के बारे में नहीं जानते। मैं आपको बता रहा हूँ कि 27 लाख की मछली पहली क्रॉप में बिकी है। ये अलग बात है कि मुझे बताया गया कि 28 लाख का खर्चा आया। तो उसके दूसरे कारण हो सकते हैं कि इस बार सर्दी बहुत पड़ी, उन दिनों वो उसने खाना नहीं खाया है, तो ग्रोथ नहीं हुई। तो फिशरीज़ के क्षेत्र में भी आप लोग आइए। मैडम जैसे कह रही थी कि वहीं पिगरी होनी चाहिए, फिशरी होनी चाहिए, पोल्ट्री होनी चाहिए। मिक्स्ड क्रॉप जब कर सकते हैं तो हम इस काम को भी मिक्स तरीके से, मुझे लगता है बजट बढ़ाए। और जैसे मैंने एक दिन कहा कि 5000 की भीड़ में कितने लोग हैं जो हवाई जहाज में बैठे हैं, तो 8 लोगों ने हाथ उठाया। अच्छा, आपको 800 रुपये में बैठने का मौका मिले तो कितने लोग बैठेंगे, तो 90% लोगों ने उठा दिया। तो क्यों नहीं बैठ रहे हो? आगरा से दिल्ली 800 रुपये। तो कहते हैं रोडवेज की बस में पता है, घुसना है, कंडक्टर से टिकट लेना है, रेल में एक विंडो है, हाथ डालना है, टिकट लेना है, इतने बजे आती। हवाई जहाज में पता नहीं क्या कपड़े पहन के जाना है, कहाँ आता है, कैसे जाते हैं, कैसे चढ़ते हैं, कितना सामान ले जाते हैं। यही हमारी इंडस्ट्रीज़ के साथ प्रॉब्लम है कि अगर हम उनको बता सकें, मैं समझ रहा हूँ कि 1 रुपये अंडे की बचत जरूर होती होगी, ऐसा मेरा अपना अंदाज़ है। वो 20,000 वाला जो है ना, वो लेयर के 12.5 बीघे ज़मीन होनी चाहिए थी, यही तो था। और हम लोग सब्सिडी दे रहे थे उसमें 1 करोड़ के आसपास थी वो 20,000 वाली। वो 5 बीघे वाले में कम था, वो लेयर वाला जो सिस्टम था। मुझे लगता है कि ये भी है कि आंध्रा तय करता है, लेकिन उत्तर प्रदेश में आप लोग आइएगा, हम जितने अंडे खा रहे हैं वो हरियाणा और पंजाब से 60% हमारे यहाँ आ रहे हैं। मैं बहुत आंकड़ेबाज एमपी नहीं हूँ। और जितनी मछली खा रहे हैं वो भी हम आंध्रा की खा रहे हैं, और आंध्रा की खा रहे हैं वो फॉर्मलिन लगी हुई खा रहे हैं, और वो चौथे दिन आके खा रहे हैं। और फिशरीज में मैं कहना चाहूँगा, आपको एक मछली दिल्ली लाने की ज़रूरत नहीं है। वो छोटे छोटे जो बाज़ार होते हैं, जो कोई सोमवार को लगता है, कोई बृहस्पतिवार को लगता है, कोई बुधवार को लगता है, आपके प्लांट से आकर के मछलियों को लोग ले जाएंगे, और वो भी 80-100 रुपये किलो में है। सब्जियों से भी, कई सब्जियों से भी सस्ती है। कई सब्जियां ऐसी हैं, अगर किलो का भाव बता दिया जाए तो बेहोश हो सकती है महिला खरीदने वाली। इसलिए आजकल रोड पाव में भाव बताया जाता है कि 250 ग्राम के टमाटर इतने। ममता जी का आभार, और आप सबका, कि एक शाम मेरे मिजाज के अनुसार आपने मुझे जीने का मौका दिया, जो मेरी बहुत रुचि का विषय है। तो इस्तीफ़ा देने के बाद ये नहीं होना चाहिए कि हमें कोई मतलब नहीं है। तो मैं जब तक रहूँगा पॉलिटिक्स करूँगा इस विभाग के प्रमोशन के लिए, और पोल्ट्री के लिए, फिशरी के लिए, पिगरी के लिए निश्चित तौर से काम करूँगा। और अब एक आगरा के सांसद होने के नाते और पुराने अनुभव के नाते मैं अपने मंत्री लोगों से भी मिल कर के कुछ अपने सुझाव दे सकता हूँ। थैंक यू वेरी मच पाठक जी की सड़क, स्कूल, बिजली, पानी, नाली, खरंजा, और फाइनल रिपोर्ट, चार्जशीट, बंदूक का लाइसेंस, और विधवा पेंशन, विकलांग पेंशन, वृद्धावस्था पेंशन, शौचालय, आवास के अलावा, और शादी ब्याह, 13वीं भागवत कथा, रसिया दंगल, कव्वाली के अलावा मुझे पोल्ट्री के एक कार्यक्रम में आने का मौका मिला। थैंक यू वेरी मच। और जिन लोगों को अवार्ड मिला है, मैं उनको बधाई देना चाहूँगा। ये वो मुर्गा नहीं है कि जिसकी कीमत 50-100 रुपये हो। ये आपका मनोबल बढ़ाता है। ऐसे ही मैं कोई प्रतियोगिता जीता था 8-9 साल की उम्र में, तो इनाम के तौर पे रेक्सोना साबुन की सबसे छोटी वाली टिक्की मिली थी। उस साबुन की खुशबू से मैं आज तक महक रहा हूँ, क्योंकि वो अवार्ड के तौर पे मिली थी। इसके बाद दुनिया के बेहतरीन साबुन, वो कैमेल, लेवेंडर, मैक्स फैक्टर सब लगा डाले, वो मैडम खुशबू आ नहीं रही, क्योंकि वो इनाम के तौर पर स्व अर्जित थी। तो ये जो मुर्गा आपके ड्राइंग रूम में रहेगा, ये आपको ये भी है कि अब आप CCTV के कवरेज में हैं, देश की निगाह आप पर है, आपको इनाम मिला है, तो आप इससे भी अच्छा काम करेंगे। इस पोल्ट्री के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। थैंक यू वेरी मच।